Hey kids, very good morning to all. Welcome to Shivaji Group of Institution, Liz Bhagia Preschool online classes. Kids, today's date is 8th August 2020 and day is Saturday. Hey kids, welcome to your class. Kids, as you all know that we start our class with English recitation. So kids, today we will recite an English rhyme, Baba Black Sheep. So kids, stand up on your place wherever you are and let's start this rhyme. Baba Black Sheep. Kids, repeat after me. Baba Black Sheep, have you any wool? Have you any wool? Yes, sir, yes, sir. Yes, sir, yes, sir. Three bags full. Three bags full. One for my master. One for the dame. One for my master. One for the dame, and one for a little boy, and one for a little boy, who lives down the lane, who lives down the lane. Kids, let's repeat after me, once again. Baba Black Sheep, Baba Black Sheep, have you any wool? Yes, sir, yes, sir. Three bags full, one for my master, one for the dame, and one for a little boy who lives down the lane. Kids, I hope you have enjoyed this rhyme. Thank you. Hey kids, let's start our English oral class. Kids, today we will learn alphabets A to Z. So let's start, kids. A. A says apple. Kids, what is this? A. A says apple. B. B says ball. C. C says cat. A says apple. B says ball. C says cat. D says dog. D says dog. E says egg. E says egg. A says apple. B says ball. C says cat. D says dog. And E says egg. F. F says fish. F. F says fish. G. G says grapes. G. G says grapes. Now H. H says horse. I. I says ice cream. I says ice cream. J. J says jug. F says fish. G says grapes. H says horse. I says ice cream. And J says jug. K. K says kite. L. L says lion. M. M says monkey. N. N says net. O. O says owl. K says kite. L says lion. M says monkey. N says net. O says owl. Now P. P says parrot. P says parrot. Q says queen. R says rabbit. S says sun. And T says tiger. P says parrot. Q says queen. R says rabbit. S says sun. And T says tiger. Now U. U says umbrella. U. U says umbrella. V. V says van. W. W says watch. X. X says Xmas tree. Y. Y says yak. And Z says zebra. U says umbrella. V says van. W says watch. X says Xmas tree. Y says yak. And Z says zebra. Kids, learn it well. Thank you. Hey kids, welcome to next class and that is English written. Kids, take out your step up with writing, capital letter, workbook and open the page number 14. Kids, today we are going to learn the formation of F. Kids, aaj hum kya padhenge? F ka formation draw karna sikhenge. In our last class, we have learned to draw the formation of E. हमने किसका formation बनाया था बच्चों? किसका formation किया था? E का formation किया था. E says egg, E says elephant, E says eagle. बहुत सारे objects हमने पढ़े थे E से. आज हमको क्या करना है? F says पढ़ना है. तो let's read. Firstly, we will recognize all these objects with the starting letter F. जो letter F से start होने वाले objects हैं, आज हम उनके बारे में पढ़ेंगे पहले. तो चलिए बच्चों start करते हैं. आप सभी जानते हैं इसे अच्छे से. ये क्या है बच्चों? F says fish. F says fish. What is this kids? F says frog.
F says frog. Frog means क्या होता है बच्चों? मेढक. F says fish. Fish means मछली. F says frog. Frog means मेढक. And then F says flag. बच्चों ये फ्लैग कब होइस्ट किया जाएगा? अभी जब 15 अगस्त आ रहा है इंडिपेंडेंस डे को, हम क्या करेंगे? फ्लैग होइस्ट करेंगे ना. ये फ्लैग में आपने पढ़ा था लास्ट टाइम कि कितने कलर्स होते हैं इसमें? 3 कलर्स होते हैं. आपने देखा भी होगा बच्चों, सैफरन, व्हाइट एंड ग्रीन. तो ये क्या है? फ्लैग. हमें आपको इसके बारे में थोड़ा सा इसलिए बता रही हूँ क्योंकि इंडिपेंडेंस डे आ रहा है, आपको इसके बारे में जानना जरूरी है. एफ सेज फ्लैग एंड एफ सेज फैन. बच्चों आप सबके रूम में फैन तो लगा ही होगा, तो ये क्या है? फैन. तो आपने ये चार ऑब्जेक्ट्स पे जान लिए. एफ सेज फिश, एफ सेज फ्रॉग, एफ सेज फ्लैग एंड एफ सेज फैन. ओके, एफ सेज फैन. सो किड्स लेट्स स्टार्ट टू ड्रॉ द फॉर्मेशन ऑफ एफ. फर्स्टली वी हैव टू ट्रेस द ऑब्जेक्ट इन दिस पेज. वी हैव टू ट्रेस ऑल एफ लेटर्स. ओके किड्स, सो लेट्स स्टार्ट. वन मैन wearing hat and coat. And kids, in the formation of F, it doesn't wear shoe. ये क्या करता है? Shoe नहीं पहनता है. जैसे E ने क्या किया था? Wearing hat, wearing coat and shoe. But in this formation, we have to draw only one man and its hat and its coat. And no shoe, naughty boy. मतलब कि इसके पास shoe नहीं है. और ये क्या है? Naughty boy है. So, this is F. F says fish. Let's try it once more time. One man wearing hat, wearing coat and no shoe, naughty boy. Again, one man wearing hat, coat, no shoe, naughty boy. F, one man wearing hat, coat and no shoe, naughty boy. F, again, one man wearing hat, coat and no shoe, naughty boy. F, One man wearing hat, coat and no shoe, naughty boy. F. One man wearing hat, coat and no shoe, naughty boy. F. One man wearing hat, coat and no shoe, naughty boy. F. Kids, like this you have to complete all this page. So now I have done my work. Now it's your turn. Practice as well. Thank you. Hey kids, now this is the time for Hindi recitation. So let's start one Hindi rhyme. Kids, open your rhyme book. Page number 30, Itwar. आज हम कौन सी poem पढ़ेंगे kids? आज हम पढ़ेंगे इतवार वाली poem. So kids, stand up in your place, wherever you are, and I am going to recite this poem. And you have to repeat after me with actions. So start kids. आज इतवार है. Kids, repeat after me. आज इतवार है, चूहे की बारात है. Repeat after me. आज इतवार है, चूहे की बारात है, शादी में जाएंगे, लड्डू पेड़े खाएंगे, शादी में जाएंगे, लड्डू पेड़े खाएंगे, खूब मजे उड़ाएंगे. Kids, repeat one more time. आज इतवार है, चूहे की बारात है, शादी में जाएंगे, लड्डू पेड़े खाएंगे, खूब मजे उड़ाएंगे. Kids, I hope you have enjoyed this rhyme. Practice it well and learn it more time. Thank you. Kids, let's start our Hindi oral class. Kids, today we will learn A se Aha Swar with the help of your book, Akshar Vatika. Kids, open page number 2. We will start Swar A se Aha. चलिए बच्चों, तो हम आज A se Aha Swar पढ़ेंगे अपनी बुक की हेल्प से. तो हम स्टार्ट करते हैं. आपको अक्षर के साथ चित्र को भी पहचानना है. तो हम आपसे, अगर हमने आपसे अक्षर छुपाकर पूछा कि बच्चों ये कौन सा चित्र है, इसका पहला अक्षर क्या होगा, तो आपको उसका भी आंसर करना होगा. तो हम इन दोनों ही अक्षर और चित्र दोनों को ही अच्छे से पढ़ के याद रखेंगे. तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं. छोटे अ से अनार. ये कौन सा अक्षर है बच्चों? छोटा अ. छोटे अ से अनार. बड़ा अ. बड़े अ से आम.
छोटे ऐसे अनार बड़े ऐसे आम, छोटे ऐसे अनार पकड़ो डाल तोड़ो अनार खाकर इसको बांटो प्यार, ऐसे अनार बड़े ऐसे आम, आम फलों का राजा है सबके मन को भाता है, बड़े ऐसे आम। अब पढ़ेंगे आगे दूसरा पेज टर्न करके, छोटी ई, छोटी से इमली, छोटी से इमली, ये कौन सा अक्षर है बच्चों, छोटी ई, छोटी से इमली, ई से इमली खट्टी कितनी मुन्ना को भाती इसकी चटनी, बड़ी ई, बड़ी से ईख, बच्चों कौन सा अक्षर है, बड़ी ई, बड़ी से ईख, गन्ने को सब कहते ईख बच्चों सीखो अच्छी सीख, छोटा ऊ, छोटे उसे उल्लू, छोटे उसे उल्लू, दिन भर सोया रहता उल्लू रात को जागा करता उल्लू, बच्चों छोटे उसे उल्लू, बड़ा ऊ, ये कौन सा अक्षर है बच्चों, बड़ा ऊ, बड़े उसे ऊन, बड़े उसे ऊन, रंग बिरंगी प्यारी ऊन मम्मी मेरा स्वेटर बुन। अब ये तो सभी बच्चे जानते होंगे, ये कौन है बच्चों, री से ऋषि बाबा, री से ऋषि बाबा, सदा ध्यान में रहते ऋषि बांटे ज्ञान और देते खुशी, री से ऋषि बाबा। अब नेक्स्ट पेज टर्न करेंगे, पेज नंबर 10, ए से एड़ी, बच्चों ये क्या है, कौन सा अक्षर है ये, ए से एड़ी, पैर के नीचे होती एड़ी उचक उचक कर इमली तोड़ी, अब ये क्या, कौन सा अक्षर है बच्चों, ए, ऐसे ऐनक, ऐसे ऐनक, दादाजी जब ऐनक लगाएं तभी उनसे पढ़ा जाए। अब है ओ, ओ से ओखली, ए से एड़ी, ऐसे ऐनक, ओ से ओखली, ओखली में माँ दाने डाले कूट कर ही फिर उन्हें निकाले, ओखली में माँ दाने डाले कूट कर ही फिर उन्हें निकाले, ओ से ओखली, औ से औरत, औ से औरत, सारे जग की जननी औरत ममता की है मूरत औरत, ओ से ओखली। अब ये कौन सा अक्षर है बच्चों, इस पे देखो मम्मा की बिंदी लगी हुई है, अंग से अंगूर है ये, अंग से अंगूर, हरे भरे रसीले अंगूर पकड़ो ले दौड़े लंगूर, अंग से अंगूर। अब आहा अक्षर खाली, आहा अक्षर खाली, बच्चों बजाओ ताली, आ से हा हा हंसता बच्चा, आहा से हा हा हंसता बच्चा, भोला भाला मन का सच्चा, भोला भाला मन का सच्चा, आ से आहा। तो बच्चों आज हमने कितना क्या पढ़ा है, आ से लेकर आहा तक पढ़ा है, तो चलिए आज हम इसे रिवाइज करते हैं एक बार। सबसे पीछे का पेज टर्न किया, पेज नंबर 40, और उसमें हम आ से लेकर आहा तक पढ़ेंगे। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं, छोटे आ से अनार, बड़े आ से आम, छोटी ई, छोटी से इमली, बड़ी से ईख, छोटे उसे उल्लू, बड़े उसे ऊन, री से ऋषि बाबा, ए से एड़ी, ऐसे ऐनक, ओ से ओखली, ओ से औरत, अंग से अंगूर, और आह अक्षर खाली। बच्चों बजाओ ताली। नाउ किड्स लर्न इट वेल एंड रिकॉग्नाइज ऑल ऑब्जेक्ट्स वेल। थैंक यू। Hey kids, welcome to next class, and that is Hindi written. Kids, take out your Hindi swar book and open the page number 26. Kids, today we are going to complete page number 26, and today's date is 8 August 2020. Kids, in this page we have to complete all objects with color. स्टार्टिंग लेटर विद ई, मतलब कि हमें छोटी ई से शुरू होने वाले जितने भी चित्र हैं इसमें, जो छोटी ई से शुरू हो रहे हैं, उन जो जिनके नाम छोटी ई से शुरू हो रहे हैं, ऐसे सारे चित्रों को हमें कलर करना है। तो बच्चों आप देख रहे हो कि हमने वो सारे चित्र को कलर किया है जो छोटी ई से शुरू होते हैं, जैसे कि ये क्या है बच्चों, ई से स्त्री, जिसे हम कपड़े प्रेस करते हैं, आयरन करते हैं, वो क्या है, ई से
छोटी इसे स्त्री। बच्चों ये क्या है? इत्र। छोटी इसे इत्र। छोटी इसे इमली। ये बच्चों छोटी इसे शुरू नहीं होता है, छोटी इसे इमली। ये क्या है बच्चों? इनाम। छोटी इसे इनाम। ये क्या है बच्चों? ये तो नहीं है, हमने इसको कलर नहीं किया। अगर ये छोटी से शुरू होता तो हम इसे कलर जरूर करते। ये तो आसन है, आ से शुरू हो रहा तो हम इसे कलर नहीं करेंगे। ये क्या है बच्चों? छोटी इसे इडली। इडली, इत्र इडली, इमली स्त्री, इनाम। बच्चों सारी चीजें छोटी इसे शुरू हो रही हैं, तो उनको हम क्या करेंगे? कलर करेंगे। ये क्या है बच्चों? इमारत। ये क्या है? इमारत। इमारत क्या होता है? छोटी से शुरू होता है, तो हमने इसको भी कलर कर दिया है। तो बच्चों आपको भी इसी तरह से पेज में वर्क करना है अपना। ये पेज आप अच्छे से कंप्लीट करिएगा। थैंक यू। हे किड्स, वेलकम टू नेक्स्ट क्लास एंड दैट इज मैथ्स रिटन। किड्स टेक आउट योर मैथ्स किंडरगार्टन बुक एंड ओपन द पेज नंबर 25। किड्स, in our last class we have learned to draw the formation of 1 2 3 4 5 and 6, means we have learned to draw the formation of 1 2 6. Kids, now today we are going to trace 1 2 6 numbers, means we have to trace and write number 1 2 6. Okay kids, so now we are going to start to write numbers 1 2 6. Kids, today we have to do two pages, one page number 25 and then page number 26. Okay kids, so firstly we will complete this page, and then after that we have learned to draw. Again we are going to count and write. Okay, so let's start. 1 1, and then we have to trace 2. Again we have to trace 3 and then 4. Kids, as you all know that one man hand out cut policeman, 4, and then 5, and after that 6. And kids, as you all know that firstly 1, and then what comes after 1? 2, then 3, then 4, 5 and 6. Kids, now we have traced it. Now we are going to write 1, 2, 6 numbers. 1 and then 2. Kids, as you all know that we have to touch the bottom line. And I have already told you that you have no need to touch the upper line. You have to touch only bottom line. Again, curly wurly, 3. Then, one man, hand out, cut policeman, 4. Then, 5. And then, 6. Kids, like this, we have completed this page. Now, turn over the page. Page number 26. Kids, in this page we have to count and write, means all objects are given, we have to count these objects and then we have to write in this box. So let's count. How many pineapples are there? Let's count. 1 2 3 4. There are 4 pineapples. One man hand out cut policeman, 4. Okay kids, now count how many apple are there. There is only one apple, so we have to write 1 in this box. Okay kids, next, how many mangoes are there? There are 2 mangoes. Now how many pears are there? Let's count. 1 2 3 4 5 and 6. Make 6. Okay kids, there are 6 pairs. Let's count strawberries.
वन टू थ्री देयर आर थ्री स्ट्रॉबेरीज एंड देन लास्ट हाउ मेनी बनानास आर देयर किड्स देयर आर वन टू थ्री फोर फाइव देयर आर फाइव बनानास दैट्स राइट फाइव वन स्मॉल मैन बिग फैट स्टमक एंड वेयरिंग अ हैट एंड किड्स वी हैव कंप्लीटेड पेज नंबर 26 टू So kids, like this, I have completed my work. Now it's your turn. Practice it well. Thank you. Hey kids, let's start our maths oral class. Kids, today we will learn the counting 1 to 20 with the help of a book. आपको सिर्फ इस काउंटिंग को पढ़ते जाना है जितना मैं पढ़ा रही हूँ विद ऑब्जेक्ट्स मीन्स कि आपको ऑब्जेक्ट्स भी काउंट करने हैं आपको बुक से नहीं पढ़ना है आपको इस वीडियो के थ्रू सिर्फ काउंट करने हैं ऑब्जेक्ट और मेरे साथ पढ़ते जाना है So kids, Repeat after me. Let's start. One. One. और साइकिल कितनी है बच्चों? One. One. Two. How many elephants are there? Two. One. Two. So this is two. Then three. ये कौन सा नंबर है बच्चों? Three. One, two, three. Next. Four. One, two, three, four. How many monkeys are there? There are four monkeys. One, two, three, four. तो ये कितना लिखा है बच्चों? Four. Then five. One, two, three, four, five. How many butterflies are there? There are five butterflies. Now six. One, two, three, four, five, six. Seven. One, two, three, four, five, six, seven. Eight. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Eight. Then nine. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Ten. One, zero, ten. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. तो kids हमने टेन तक की काउंटिंग पढ़ ली अब हम इलेवन से स्टार्ट करेंगे Let's start. One, one, eleven. Repeat after me, kids. One, one, eleven. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. And where is one more? This one. 1, 1, 11. 5 plus 5, 10. And then 1, 11. 1, 1, 11. 1, 2, 12. 1, 1, 11 ke baad kya hai, bachcho? 1, 2, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 12. Now 1, 3, 13. 1, 3, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 1, 3, 13. 1, 4, 14. 1, 4, 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Now kids, 1, 5, 15. Look at this page kids. How many reds are there? Let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 and 15. 1, 5, 15. Kids, these are penguins. So let's count. 1, 6, 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. How many penguins are there? There are 16 penguins. 1, 7, 17. 1, 7,
17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 1, 7, 17. Now 1, 8, 18. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 1, 8, 18. Kids, 1, 9, 19. 1, 9, 19. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, and 19. So, 1, 9, 19. Now, how many horses are there? 2, 0, 20. Likha to hai bachcho 20. So, let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, and 2, 0, 20. So, how many horses are there? There are 20 horses. 2, 0, 20. Okay? Learn it well. Thank you. Hey kids, welcome to next class, and that is GK oral. Kids, as you all know that GK is an oral subject. So kids, we have to only learn today. So kids, take out your picture dictionary book and open the page number 8 and chapter number 4. Kids, today we are going to learn सम वेजिटेबल्स. हमें क्या करना है बच्चों, आज कुछ वेजिटेबल्स के बारे में पढ़ना है. वेजिटेबल्स आप सब जानते होंगे. वेजिटेबल किसे कहते हैं? सब्जियों का नाम को वेजिटेबल्स कहते हैं. आप बच्चों वेजिटेबल्स खाते हो? आप लोगों में से किसी को कोई वेजिटेबल्स पसंद होगी और किसी को कुछ वेजिटेबल्स पसंद है. तो बच्चों आज हम उन्हीं वेजिटेबल के बारे में पढ़ेंगे. आपने बहुत सारी वेजिटेबल देखी होंगी, बट आज हम उनके नाम भी पढ़ेंगे और उनके साथ उनके पिक्चर को रिकॉग्नाइज भी करेंगे. सो किड्स, लेट्स स्टार्ट. किड्स, व्हाट इज दिस? दिस इज कॉलीफ्लावर. कॉलीफ्लावर को क्या क्या बोलते हैं? गोभी. ये क्या है बच्चों? गोभी. आप लोगों में से कई बच्चों को गोभी पसंद होगी और कुछ बच्चों को गोभी बिल्कुल नहीं पसंद होगी. तो ये क्या है बच्चों? कॉलीफ्लावर. इसमें जितनी भी वेजिटेबल्स है ना बच्चों, ये वेजिटेबल्स हम सबको खानी चाहिए. उससे क्या होता है? हमारी ग्रोथ होती है, हमारी हाइट बढ़ती है, हमारा माइंड अच्छे से काम करता है, हमारे बॉडी के सारे पार्ट सारे सिस्टम अच्छे से काम करते हैं. सो किड्स, हमारे लिए वेजिटेबल्स बहुत जरूरी है. तो चलिए हम वेजिटेबल्स आगे पढ़ते हैं. ये क्या है बच्चों? कॉलीफ्लावर. कॉलीफ्लावर क्या होता है? गोभी. कॉलीफ्लावर एंड दिस इज रेडिश. ये क्या है बच्चों? रेडिश. मूली. रेडिश. कॉलीफ्लावर रेडिश. ये क्या है बच्चों? व्हाइट कलर की. रेडिश. इसकी लीव्स और इसकी ये रेडिश, ये दोनों ही चीजें बहुत अच्छी होती हैं खाने के लिए. और ये कैसे यूज होती है बच्चों? सैलड के तौर पर भी यूज होती हैं. व्हाट इज दिस किड्स? टोमेटो. टोमेटो तो सबको पसंद होगा. ये क्या है बच्चों? टोमेटो. कॉलीफ्लावर रेडिश एंड टोमेटो. आप सभी टोमेटो सॉस खाते होंगे आप, और क्या नाम, टोमेटो का केचप भी खाते हैं. तो बच्चों कॉलीफ्लावर रेडिश टोमेटो, ये तीन वेजिटेबल आपने अच्छे से पहचान ली. चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं. ये क्या है बच्चों? अनियन. ये क्या है बच्चों? अनियन. कॉलीफ्लावर रेडिश टोमेटो अनियन. ये क्या है बच्चों? अनियन. अच्छा बच्चों, ये आप सबकी फेवरेट वेजिटेबल है. मैं जानती हूँ आप सबका ये फेवरेट है. ये क्या है बच्चों? पोटैटो. कॉलीफ्लावर रेडिश टोमेटो अनियन पोटैटो. आलू. पोटैटो को क्या कहते हैं? आलू. इसके चिप्स भी बनते हैं, हम लोग चिप्स भी खाते हैं. तो ये क्या है? पोटैटो. व्हाट इज दिस किड्स? लेडी फिंगर. कॉलीफ्लावर रेडिश टोमेटो अनियन पोटैटो लेडीज फिंगर. ये क्या है बच्चों? भिंडी. लेडीज फिंगर. नेक्स्ट इज पीज. ये क्या है बच्चों? मटर. पीज. ये तो आपकी फेवरेट वेजिटेबल है. पोटैटो, पीज, टोमेटो, ये सारी देखिए आपको सब वेजिटेबल्स जितनी भी आपकी फेवरेट है सब यहीं पर मिल रही हैं. कॉलीफ्लावर. हमने कितनी वेजिटेबल्स पढ़ी बच्चों? रिपीट करते हैं चलिए. कॉलीफ्लावर रेडिश टोमेटो अनियन पोटैटो लेडीज फिंगर एंड पीज. चलिए बच्चों हम आगे बढ़ते हैं. ब्रिंजल. ये क्या है बच्चों? बैंगन. ब्रिंजल. पम्पकिन. कद्दू. देखो ये कितना बड़ा सा है. ये क्या है बच्चों? कद्दू. पम्पकिन. ब्रिंजल
पम्पकिन, कैप्सिकम, इसे क्या बोलते हैं बच्चों, शिमला मिर्च, कैप्सिकम, ब्रिंजल, पम्पकिन, कैप्सिकम। बच्चों नेक्स्ट टाइम जब हम आपसे पूछेंगे ना, तो हम आपसे ऐसे पूछेंगे कि बच्चों बताइए कौन सी वेजिटेबल है, तो आपको इसका नाम करेक्टली बताना पड़ेगा कि ये क्या है, कॉलीफ्लावर, ये क्या है बच्चों, रेडिश, टोमेटो, अनियन, पोटैटो, लेडीज फिंगर, पीस। नेक्स्ट ब्रिंजल, ये क्या है बच्चों, ब्रिंजल, पम्पकिन, कैप्सिकम, ब्रिंजल, कैप्सिकम, सॉरी पम्पकिन, कैप्सिकम। नेक्स्ट कैरेट, ये क्या बच्चों, कैरेट, कैरेट, आपने गाजर का हलवा खाया होगा, गाजर का हलवा किससे बनता है बच्चों, इसी कैरेट से बनता है, ये क्या है, कैरेट, और ये रैबिट को भी बहुत पसंद है, कैरेट आपको पता है रैबिट बहुत अच्छे से खाता है, उसको बहुत पसंद है, जैसे आपको पोटैटो पसंद है, किसी को पीस पसंद है, किसी को टोमेटो पसंद है, उसी तरह से कैरेट किसको पसंद है, रैबिट को बहुत ज्यादा पसंद है कैरेट। तो ये क्या है बच्चों, कैरेट। एंड दिस वन इज टर्निप, ये क्या है बच्चों, टर्निप, कॉलीफ्लावर, रेडिश, टोमेटो, अनियन, पोटैटो, लेडीज फिंगर, पीस, ब्रिंजल, पम्पकिन, कैप्सिकम, कैरेट, टर्निप। बच्चों इस वेजिटेबल्स को आप जितनी बार भी पढ़ेंगे, आप उसे इतने अच्छी तरीके से रिकॉग्नाइज कर लेंगे विद इट्स नेम। तो आपको क्या करना है, इसे अच्छे से रिकॉग्नाइज करना है विद इट कलर, विद इट नेम। ओके किड्स, सो किड्स लर्न इट वेल, थैंक यू।